हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर सुनील कुमार श्रीवास्तव। नाउ टुडे इन दिस वीडियो लेक्चर आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट टू फाइंड द कंप्लीट सॉल्यूशन ऑफ लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ सेकेंड ऑर्डर विथ वेरिएबल कोफिशेंट्स। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू नो व्हाट इज द एग्जैक्ट फॉर्म ऑफ दिस टाइप ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन। तो एनी इक्वेशन रिटन इन द फॉर्म डी टू आई अपॉन डी एक्स टू प्लस पी डी वाई बाई डी एक्स प्लस क्यू वाई इज इक्वल टू आर, वेयर पी क्यू आर आर फंक्शंस ऑफ एक्स, is known as the standard form of the linear differential equation with variable coefficients. So here we have to know the standard form is that d2y upon dx2 plus p dy by dx plus qy is equal to r. Now the complete solution of this differential equation, that is the linear differential equation with variable coefficients, what is the method? So here we discuss four method to find the complete solution of this type of differential equation. When one part of complementary function is known by changing of independent variable, by the method of variation of parameter, by the removal of first order derivative. In this video lecture, we will discuss by the method of variation of parameter. Other methods I have discussed in our previous video lecture. So to know the concept very well, you have to see our previous videos. In this video we will discuss what is the method of variation of parameter. So we will solve the given differential equation with the by the method of variation of parameter. Now this method is used to find the complete solution of the linear differential equation with variable coefficients when its complementary function is known. This is the most important line of this one. When its complementary function is known, complementary we are since हम चूँकि second order differential equation की बात कर रहे हैं तो इसके complementary function दो होंगे c, तो दो complementary function u, y is equal to u and v must be known. जब तक ये हमें नहीं पता होगा we can't apply this method. तो here we'll discuss the method to solve this linear differential equation of second order. तो this is the method when its complementary function is no. Suppose in that case we have the differential equation of the form d2y upon dx2 plus p dy by dx plus qy is equal to r. This is the general form of the differential equation, and suppose we have known already its complementary function u and v. So agar u or v do complementary function hum iske pehle se pata hai, in that case we write the complete solution of y is equal to complete solution of the given differential equation by the method of variation parameter is equal to y is equal to a into u or plus v into v will be the complete solution. Now a and b are the functions of x, we have to evaluate which have to calculate by the method we are going to discuss. तो हमें u और v को पहले पता करना होगा. अगर हमारा गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन वेरिएबल कोफिशिएंट का है तो वी हैव टू जस्ट फाइंड इट्स कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन. फर्स्ट पार्ट लिविंग द कांस्टेंट वी हैव द वैल्यू गिव द वैल्यू ऑफ u, एंड सेकंड पार्ट लिविंग द कांस्टेंट वी गिव द वैल्यू ऑफ v. अगर लीनियर डिफरेंशियल कांस्टेंट कोफिशिएंट का नहीं है, वेरिएबल कोफिशिएंट का इक्वेशन हमारा है, तो हम वी कैन अप्लाई द मेथड ऑफ चेंजिंग ऑफ डिपेंडेंट वेरिएबल टू कैलकुलेट द वन पार्ट यू एंड वी, एंड ऑल्सो वी कैन अप्लाई द मेथड ऑफ वन पार्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन इज नोन टू कैलकुलेट फर्स्ट यू एंड वी. तो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू कैलकुलेट यू एंड वी. वन पार्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन आई फर्स्ट मस्ट बी नोन टू अप्लाई दिस मेथड. तो वेन वी आर नो, जब हमें यू और वी की वैल्यू पता चल जाती है, तो उस केस में जो हमारा इस टाइप मेथड से जो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन का जो सोल्यूशन का जो फॉर्म होता है, दैट इज द वाई इज इक्वल टू ए यू प्लस वी वी. ओके, नाउ वी डिफरेंशिएट द गिवन इक्वेशन वाई इज इक्वल टू हियर, तो वी फाइंड द वैल्यू ऑफ डी वाई बाई डी एक्स एंड डी टू आई अपॉन डी एक्स टू अगेन. नाउ फर्स्ट यू इज द वन पार्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, वी इज द ऑल्सो वन पार्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन. तो ये दोनों इक्वेशन गिवन इक्वेशन को क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे. सेटिस्फाई करने का मतलब डी टू यू अपॉन डी एक्स टू प्लस पी डी यू बाई डी एक्स प्लस क्यू इज इक्वल टू जीरो हो जाएगा, और सेम तरीके से डी टू वी अपॉन डी एक्स टू प्लस पी डी वी बाई डी एक्स प्लस क्यू वी इज इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा. नाउ अब हमने y इज इक्वल टू जो कंप्लीट सोल्यूशन माना उसमें हम डी वाई बाई डी एक्स की वैल्यू निकालेंगे. तो फर्स्ट फंक्शन डिफरेंशिएशन ऑफ सेकंड प्लस सेकंड फंक्शन डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट, इस तरीके से a फर्स्ट फंक्शन डी यू सेकेंड फंक्शन प्लस वी सेम वे. तो अप्लाइंग द प्रोडक्ट रूल अगेन वी फाइंड द, अब हमें ये चूज करना है, लेट अस चूज ए एंड बी, जो हमने कांस्टेंट ले रहे हैं जो ए और बी जो हमारे फंक्शंस को, इस तरीके से हम चूज करते हैं कि क्या हो हमारा, यहाँ से जो हमने डिफरेंशिएशन करा है डी वाई बाई डी एक्स की जो वैल्यू निकाले, यहाँ से यू डी ए बाई डी एक्स प्लस वी डी वी बाई डी एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाए,
जीरो हो जाए। और जैसे हम इस वैल्यू को जीरो मानते हैं उस केस में हमारा dy by dx की वैल्यू a du by dx plus b dv by dx हो जाता है। तो हम ये सपोज करते हैं, हम a और b कॉन्स्टेंट को इस तरीके से सपोज करते हैं कि u da by dx plus v dv by dx is equal to zero हो और ये इक्वेशन हमारा 5 मिलेगा और उस केस में dy by dx की वैल्यू हमारे पास a du by dx plus b dv by dx हो जाती है। अगेन वी डिफरेंशिएट एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ d2y अपन dx2 बाय द अप्लाइंग द प्रोडक्ट रूल टेकिंग a एज ए फर्स्ट फंक्शन du by dx एज ए सेकेंड फंक्शन एंड v एज ए फर्स्ट फंक्शन dv by dx एज ए सेकेंड फंक्शन। तो नाउ पुटिंग दीज वैल्यूज y बाई y dy dx एंड d2 अपन dx टू द गिवन इक्वेशंस एंड कंपेयरिंग एंड कलेक्टिंग द कोफिशिएंट्स ऑफ a कोफिशिएंट्स ऑफ b एंड da by dx du by dx dv by dx dv by dx इज इक्वल टू r। Here we have u, since we u and v are the parts of complementary function, so d2 u upon dx2 plus p du by dx plus q u is equal to 0 हो जाएगा और similarly d2 v upon dx2 plus p dv by dx plus q v is equal to हमारा क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा। तो in view of 3 and 4 we have the results da by dx du by dx plus dv by dx dv by dx is equal to r। तो ये हमारा इक्वेशन नंबर 6 हो जाएगा। तो हमारे पास इक्वेशन नंबर 5 और इक्वेशन नंबर 6 दो इक्वेशन मिल रहा है, तो दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे तो हमें फॉर्म में क्या मिलेगा, दो लीनियर इक्वेशन है ये, इनको सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा da by dx की वैल्यू मिल जाएगी और dv upon dx की वैल्यू मिल जाएगी। सेम तरीके से जैसे हम अब हम अगर मान लें कि u1 को हमने du by dx मान लिया, v1 को dv upon dx मान लिया, a1 को da डिफरेंशिएशन ऑफ विद रेस्पेक्ट टू x मान लिया, b1 को डिफरेंशिएशन ऑफ b विद रेस्पेक्ट टू x मान लिया, तो जो हमारा a1 की वैल्यू हो जाएगी माइनस यू आर अपन यू वी वन माइनस बी यू वन हो गया और b1 की वैल्यू वी आर अपन यू वी वन माइनस वी वी है। और जैसे ही हम इनको इंटीग्रेट करेंगे वी फाइंड द वैल्यू ऑफ a इज इक्वल टू बाय द इंटीग्रल साइन माइनस ऑफ यू आर अपन यू वी वन माइनस वी यू वन डी एक्स और प्लस सम कांस्टेंट एंड b इज इक्वल टू वी आर वन अपॉन यू वी वन माइनस वी यू वन डी एक्स प्लस सम कांस्टेंट। तो इस तरीके से हम a और b की वैल्यू को निकाल सकते हैं और पुटिंग द वैल्यू ऑफ a एंड b इन द इक्वेशन y इज इक्वल टू ए यू प्लस वी वी विल गिव द कंप्लीट सॉल्यूशन ऑफ द गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन बाय द मेथड ऑफ वेरिएशन ऑफ पैरामीटर। तो दिस इज द मेथड वी हैव टू टेक वी हैव टू अडॉप्ट एंड वी हैव टू गो थ्रू द find the complete solution of the given differential equation. Here we have discussed equation number 5 and equation number 6. So we have to take the equation number 5 and equation number 6 in the also problem and solve the equations, find the value of da by dx and dv by dx and integrate, find the will give the value of a and v. तो इन सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स में डायरेक्टली यूज द वैल्यू ऑफ a इज इक्वल टू इन द फॉर्म ऑफ इंटीग्रल v इज इक्वल टू द फॉर्म ऑफ इंटीग्रल टू फाइंड द सॉल्यूशन। सो वी डिस्कस हियर एग्जांपल, यूज द मेथड ऑफ वेरिएशन ऑफ पैरामीटर, सॉल्व द इक्वेशन d2y / dx2 + 4y = 4 tan x। तो दिस इज द लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, कांस्टेंट कोफिशिएंट इज हियर जनरल फॉर्म। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट द गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन इन द फॉर्म ऑफ d, दैट इज द d2 d square plus 4y is equal to 4 tan 2x, जहाँ d कैपिटल d का मतलब होता है d by dx। तो इसके एक्सिलरी इक्वेशंस की बात करेंगे हम तो क्या हो जाएगा, m स्क्वायर प्लस 4 इज इक्वल टू 0, m की वैल्यू हमारे प्लस प्लस माइनस 2 आयो तो आएगी और जहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन हमारा हो जाएगा c1 cos 2x plus c2 sin 2x, क्योंकि हमें टू पार्ट्स ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन पता होना चाहिए, वो निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो हमने निकाला है कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन c1 cos 2x और प्लस c2 sin 2x, इसमें एक वैल्यू u इज इक्वल टू हम क्या ले लेंगे cos 2x और v इज इक्वल टू ले लेंगे हम साइन 2x। c1 और c2 को लीव करके लेना हमें कॉन्स्ट u और v की वैल्यू, तो हम u इज इक्वल टू cos 2x ले लेंगे और v इज इक्वल टू हम साइन 2x ले लेंगे। तो ये हमें पहले से यू हैव टू बाय द दिस, चूंकि हमारा ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन कांस्टेंट कोफिशिएंट था तो हमने जस्ट इसके एक्सिलरी इक्वेशंस को लिखा और एक पार्ट हमने u मान लिया, दूसरे पार्ट को हमने v मान लिया। अगर यही हमारे वेरिएबल इक्वेशन कोफिशिएंट वेरिएबल डिफरेंशियल वेरिएबल कोफिशिएंट का होता तो हम वन पार्ट ऑफ cf मेथड को अप्लाई करते और उससे u और v की वैल्यू को फाइंड आउट करते और देन उसके बाद हम मेथड को प्रोसेस करते। तो हमने यहाँ पे u की वैल्यू cos 2x ले लिया, v की वैल्यू हमने sin 2x ले लिया, तो हमारा जो इस मेथड से वेरिएशन है पैरामीटर के मेथड से जो कंप्लीट सॉल्यूशन होगा गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन का वो होगा a cos 2x plus v sin 2x, दैट इज a u plus v v। और जहाँ पे a और b हमारे जो फंक्शंस ऑफ x इज गिवन बाय द इंटीग्रल माइनस ऑफ u r अपॉन u v1 माइनस v u1 dx और v इज इक्वल टू v r अपॉन u v1 माइनस v u1
dx. So now just we have to find the values involved in the integral. Here we have taken u is equal to cos x. The first differentiation u1 is equal to minus of 2 sin x हो जाएगा ये. इसी तरीके से हम v is equal to हमने लिया है sin 2x. तो v1 की वैल्यू हमको मिल जाएगी 2 cos x और r is equal to हम कंपेयर करें तो 4 tan 2x हमारे पास है. तो हम a की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो a की वैल्यू हमारे पास क्या है, माइनस इंटीग्रल ऑफ u r अपन u v1 माइनस v u1 dx प्लस सम कांस्टेंट. हम जस्ट यहाँ पे u की वैल्यू को, r की वैल्यू को, u की वैल्यू को, v1 की वैल्यू को माइनस v और u1 की वैल्यू को पुट करेंगे तो डिनोमिनेटर जो हमारा क्या है, कॉस स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर के फॉर्म का है तो दैट इज इक्वल टू 1 और टेन को साइन अपन कॉस में कन्वर्ट कर लेंगे अपन और उसको चेंज करेंगे तो पूरा सिंप्लीफिकेशन जो इंटीग्रल फॉर्म में जो हमको मिलने वाला है दैट इज इंटीग्रल ऑफ साइन 2x मिल जाएगा और साइन का इंटीग्रेशन जो होता है माइनस कॉस एक्स होता है तो दैट इज इक्वल टू ए की वैल्यू जो हमको मिल जाएगी यहाँ से कॉस 2x प्लस c1 हो जाएगा. तो इस तरीके से हम ए की वैल्यू इस इंटीग्रल में पुट करके सारी वैल्यूज ए की वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे और दैट इज वैल्यू हमारा यहाँ पे जो मिल रहा है कॉस 2x प्लस c1. सी इंटीग्रेशन बहुत सिंपल सा, थोड़ा सा कैलकुलेशन है, वी कैन डू इट. अगेन वैल्यू ऑफ v इज इक्वल टू गिवन बाई v आर अपन u v1 माइनस v u1 प्लस dx प्लस सम कांस्टेंट. अगेन वी पुट द वैल्यूज ऑफ हियर v इज इक्वल टू r इज इक्वल टू एंड अगेन u v1 माइनस v u1 तो डिनोमिनेटर हमारा इज इक्वल टू 1 है. तो जस्ट इसको हमने भी सिंप्लीफाई करा तो हमको क्या मिल रहा है, साइन स्क्वायर 2x अपन cos 2x मिल रहा है. क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा लिखा हुआ है तो इसको 1 माइनस कॉस स्क्वायर 2 थीटा में हम कन्वर्ट कर लेंगे तो 1 माइनस कॉस स्क्वायर 2x अपन कॉस 2x. फिर सेम तरीके से 1 अपन कॉस 2x का मतलब sec 2x हो जाएगा और यहाँ पे cos 2x हो जाएगा. sec x का इंटीग्रेशन जो होता है log sec x plus tan x होता है तो यहाँ पे sec 2x का इंटीग्रेशन log sec 2x plus tan 2x और cos 2x का इंटीग्रेशन हमारा हो गया sin 2x और प्लस सम कॉन्स्टेंट. तो दिस विल गिव द वैल्यू ऑफ v इज इक्वल टू. तो इस तरीके से हम इंटीग्रेशन का इंटीग्रल का यूज करके a की वैल्यू को और v की वैल्यू को डायरेक्टली कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और पुटिंग द वैल्यूज ऑफ ए एंड वी इन द गिवन इक्वेशन वी हैव द राइट सोल्यूशन ऑफ द गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन बाय द मेथड ऑफ वेरिएशन ऑफ पैरामीटर. तो दिस इज द मेथड.